हेलो दोस्तों, आज इजी टीचिंग में आपको ऐप्स कैसे पूरी यूज करनी है, पूरा का पूरा लर्निंग आप इस ऐप्स में देखेंगे। दोस्तों ऐप्स इंस्टॉल करेंगे, पूरा का पूरा यूज ट्यूटोरियल हम दिखाने वाले हैं, तो पूरा का पूरा वीडियो देखिए, आपके बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद है। हम आज अर्ली लर्निंग वर्ड्स ऐप्स के बारे में जान रहे थे। पार्ट 1 बनाया, अभी पार्ट 2 बना रहे हैं। दोस्तों इसका डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक में डाल दिया है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। चलो अभी उसके हमने 4 ऑप्शन बताए थे लास्ट टाइम को, अभी अलग वाले ऑप्शंस हम बताएंगे। तो ये लो, हम आगे 4 ऑप्शन के बारे में डिटेल्स में बताया था। अभी देखो ये 4 ऑप्शन के बारे में बताऊंगा और थर्ड जो पार्ट आएगा इसमें आएंगे, ऐसे इसके 4 पार्ट्स बनेंगे। दोस्तों पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ इसके बारे में। तो चलो ये वाला इसमें देखते हैं। दोस्तों ये देखिए, ई फॉर एप्पल, A for apple, apple, banana, cherry, strawberry, pears, grapes, guava, pomegranate, lemon, quince, watermelon, mango, pineapple, kiwi, dragon fruit, plum, coconut, papaya, orange, apple। दोस्तों हमने पूरे के पूरे इसमें फ्रूट्स देख लिए। अभी बैक चलते ही थोड़ा। फ्रूट्स हो गए अभी नंबर 1 ओ एनी 1, 2 TWO 2 watermelon, 3 pumpkin, THRW 3 pumpkin, 4 orange, F4 5 banana, 6 tomatoes, SI6, 7 SEWN 7 lemons, SEVN 7, 8 EIGST 8 papayas, 9 9 10 11 ELEVN 11, 12 TWELV 12, 13 THIRE TWEN 13, 14 FOUR TWEN 14, 15 FIF TWEN 15, 16 SIX TWEN 16 16, 17 SEVN TWEN 17, 18 EIGST EN 18, 19 NINE TWEN 19, 20 TWENTY 20। इसी प्रकार टोटली नंबर 1 to 12 नंबर्स आ गए। दोस्तों इसमें हमने फ्रूट्स देखे, 1 to 12 नंबर्स देख लिए। अभी देखते हो zebra, एनिमल्स देखते हैं। zebra, bear, yak, bull, cat, cow, cow, crocodile, dinosaur, dog, elephant, giraffe, horse, kangaroo, lion, monkey, rat, panda, pig, sheep, snake, tiger, tortoise, deer, rhino, zebra, bear, yak, bull। ये वही फिर से वही आ रही दोस्तों। ये पूरा हो गया। देखिए इसका, देखिए अभी वेजिटेबल देखते। ब्रिंजल, radish, capsicum, corn, carrot, potato, tomato, cauliflower, red capsicum, onion, cucumber, chili, garlic, cabbage, mushroom, pumpkin, radish,
broccoli, ब्रोकली, lady finger, लेडी फिंगर, brinjal, रेंजल। दोस्तों इसको बोलने के बाद में आप खुद बोलिए, तभी ये आपके वर्ड्स सभी के सभी लर्न्स हो गए। तो चलो ये हो गए, अभी लास्ट में देखते शेप्स। square, स्क्वायर, circle, सर्कल, triangle, ट्रायंगल, rectangle, रेक्टेंगल, pentagon, पेंटागन, crescent, क्रिसेंट, heart, हार्ट, star, स्टार, rhombus, रोमस, trapezium, ट्रुपिजियम, hexagon, हेक्सागन, parallelogram, पैरेललोग्राम, ये pi, पाई, arrow, एरो, ellipse, एलिप्स, right triangle, रेक्टेंगल, square, स्क्वायर, circle, सर्कल, triangle, ट्रायंगल, rectangle, रेक्टेंगल, pentagon, पेंटागन, crescent, क्रिसेंट। ये बार बार बोलेंगे तो आपका पूरा लर्न होगा दोस्तों। हो गए शेप्स पूरे के पूरे लर्न। चलो अभी देखते हैं बर्ड्स। owl, ऑल, hen, हैन, pelican, पेलिकन, toucan, टुकैन, parrot, पैरट, turkey, टर्की, vulture, वल्चर, peacock, पीकॉक, ostrich, ऑस्ट्रिच, pigeon, पिजन, penguin, पेंगुइन, chicken, चिकन, sparrow, स्पैरो, kingfisher, किंगफिशर, crow, क्रो, hummingbird, हमिंग बर्ड, duck, डक, heron, हेरन, eagle, ईगल, flamingo, फ्लेमिंगो, owl, ऑल। हो गए पूरे बर्ड्स। चलो बर्ड्स हो गए अभी। हाँ कलर्स, red, रेड कलर, blue, ब्लू कलर, green, ग्रीन कलर, yellow, येलो कलर, pink, पिंक कलर, orange, ऑरेंज कलर, black, ब्लैक कलर, white, वाइट कलर, brown, ब्राउन कलर, gray, ग्रे कलर, purple, पर्पल कलर, violet, वायलेट कलर, teal, टील कलर, red, रेड। हो गए सब कलर दोस्तों। चलो अभी क्या देखते हैं व्हीकल्स। train, ट्रेन, helicopter, हेलीकॉप्टर, rocket, रॉकेट, airplane, एरोप्लेन, truck, ट्रक, cycle, साइकिल, air balloon, एयर बलून, car, कार, boat, बोट, ambulance, एम्बुलेंस, ice cream van, आइसक्रीम वैन, van, वैन, forklift, फोर्कलिफ्ट, tractor, ट्रैक्टर, fire truck, फायर ट्रक, motorcycle, मोटरसाइकिल, scooter, स्कूटर, taxi, टैक्सी, submarine, सबमरीन, ship, शिप, train, ट्रेन। हो गए सब व्हीकल्स दोस्तों। चलो आगे क्या सिलेक्ट करना है, ये पूरा का पूरा और आगे जाइएगा। देखिए तो अभी ये वाला देखते हैं। India, कंट्री की नेम इंडिया, United Kingdom, यूनाइटेड किंगडम, United States, यूनाइटेड स्टेट, Germany, जर्मनी का ये फ्लैग है, France, फ्रांस का ये, Russia, रशिया, Canada, कनाडा, Japan, जापान का ये वाला फ्लैग है, China, चाइना, South Korea, साउथ कोरिया, Spain, स्पेन, Israel, इजराइल, North Korea, नॉर्थ कोरिया, Brazil, ब्राजील, Australia, ऑस्ट्रेलिया, Greece, ग्रीस, Egypt, इजिप्ट, Sweden, स्वीडन, Turkey, टर्की, Italy, इटली, India, इंडिया। हो गए सब कंट्रीज ऑफ फ्लैग्स। अभी बॉडी पार्ट देखते हैं दोस्तों। face, फेस, इसको पूरे को फेस कहते हैं। eye, आईज, ear, ईयर, arm, आर्म, hand, हैंड, legs, लेग्स, eyebrow, आईब्रो, nose, नोज, lips, लिप्स, teeth, टीट, tongue, टंग, foot, फुट, face, फेस, eye, आई। हो गए बॉडी पार्ट्स। उसके बाद में guitar, मतलब वो बजाते जो यूज करते हैं हम साउंड के लिए, वो बताए दोस्तों इसमें। गिटार, saxophone, सैक्सोफोन, drums, ड्रम्स, accordion, अकॉर्डियन, harmonica, हारमोनिका, banjo, बैंजो, bagpipe, बैकपाइप, piano, पैनो, xylophone, जाइलोफोन, tambourine, टेम्बरीन, conga, कांगा, gong, गोंग, whistle, विसल्स, bumbo, बम्बो, guitar, गिटार। हो गए सब बजाने वाली। ये पूरा का पूरा दोस्तों हो गया है। अभी देखिए हमने कुछ भी नहीं छोड़ा इसमें। व्हीकल्स हो गए, नंबर्स हो गए,
ये तो हमने अच्छी तरह देखा, पूरा का पूरा लर्न किया। फिर बाद में ये 6 ऑप्शन 4 और 3 टोटली इसमें ले लिए दोस्तों ये ऐप्स आपको अपलोड करनी है प्ले स्टोर से और आपके बच्चों के लिए ये देनी। तो आपका अर्ली अर्निंग जो वर्ड्स होते हैं सब के सब अच्छी तरह लर्न हो जाएगी दोस्तों। इसी प्रकार से आपको ये डालनी है दोस्तों। आपको ये ऐप्स कैसे लगा और ये आपके इसके फंक्शन कैसे लगे मुझे ज़रूर बताएं दोस्तों। लाइक कीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अभी नई वीडियोस नए ऐप्स के बारे में आपकी जानकारी लेता रहूँगा आपके बच्चों के लिए। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। चलिए, थैंक यू।